सीने में जुनून, दिल में हिंदुस्तान रखता हूँ। देखकर दुश्मन की सांसें थम जाए, आंखों में ऐसी ज्वाला रखता हूँ। प्रदान करें श्रीमान। हमारे देश का झंडा आकाश में लहराता हुआ रियासती सरकार कमान कर रही है शामिल हिम्मत और वंचित हजूरिया Come on.
राजपूत कमांडर हैं रेहान भट्ट और फ्लैग कमांडर हैं नीरज सिंह। तो सीधा खड़ा हुआ और सिर्फ मेरे साथ शौक है अपने हाथों रखा था उसके दो लोगों में तेलंगाना की ओर से निकलता हुआ कालका पब्लिक हाई स्कूल रियासी इसके कमांडर थे नितिन कुमार और फ्लैग कमांडर अर्जुन राजपूत। भारत देश की शान है देवता और भारतीय का सम्मान है देवता। राष्ट्रीय विद्या मंदिर हाई स्कूल रियासी के बच्चे सड़कों की तरफ मिलाते हुए तिरंगे को सलामी देते हुए इसके कमांडर थे आदर्श शर्मा और फ्लैग कमांडर थे प्रदीप सिंह सुरक्षा के लिए आगे रह अपना खूब कर देश की सेवा में लगे रहते हैं। गवर्नमेंट हाई स्कूल जैनबाड़ी के बच्चे तेलंगाना की ओर से गुजरते हुए इसके कमांडर थे साहिल कमर और फ्लैग कमांडर हैं शशि पालान तेलंगाना की ओर से गुजरते हुए एक खुशी के पूरे जज्बे के साथ आगे बढ़ते हुए तिरंगा प्यारा ऊंचा ऊंचा उड़े हमारा देखने को मिला। बारिश में भी बच्चे चाहते थे कि सारे के सारे पूरा करें, एक महीने से बेचारे पूरा कर रहे थे और हमें लगा कि अगर बच्चों को मौका ना दिया जाएगा तो बच्चे निराश होंगे।